सैमसंग 1200 मॉडल है। इसका माइक प्रॉब्लम है, प्रॉपर तरीके से इसका माइक वर्क नहीं कर रहा है काम। तो चलिए अब इसका माइक रिप्लेस करते हैं और आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। अभी तक जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले उन्हें मिले। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और दिखाते हैं आगे का प्रोसेस। तो चलिए अब इसको ओपन करते हैं। माइक रिप्लेस हो गया।